आईबीएल होम थिएटर दोस्तों, जो कि साउंड प्रॉब्लम है। आउटपुट स्पीकर के लिए, ऑडियो आउटपुट स्पीकर के लिए देखिए दे रही है। मैं देखिए टेस्ट करूँ, देखिए 1 बाई 1 देखिए ओके है, देखिए ओके है, ये देखिए ओके, देखिए ओके, देखिए इधर से देखिए काम कर नहीं कर रहा है। देखिए ये फॉल्ट है जो कि ऑडियो आउटपुट नहीं हो रहा है, इसका हम समाधान करेंगे। आईबीएल होम थिएटर है जो कि 5 है, देखिए 5 पिन सर्किट में देखिए हमिंग आवाज़ कर रहा है जो कि साउंड नहीं आता है। इस प्रॉब्लम का हम कैसे समाधान करेंगे, अब पूरी जानकारी देंगे। देखिए जो कि हमिंग साउंड आ रही है, इस होम थिएटर को हम प्रॉब्लम को सॉल्व करके समाधान करेंगे। आप देखिए जानिए दोस्तों। देखिए जो कि देखिए पहले हम देखना है कितना ऑडियो एम्पलीफायर आइस जो पीसीबी में है हम देखने चाहिए। देखिए 1 2 3 4 5 6 ऑडियो आइस इधर से जो मदरबोर्ड में एम्पलीफायर किट में जो लगा रहता है। देखिए जो कि एक बेस आइस है जो कि बेसमैन जो कि बोलता है डीजे आवाज़ निकलता है। एक ऑडियो जो आइस है जो डीजे निकलता है। देखिए हम पहले चेक करेंगे जो कि 5 सॉकेट पिन आइस इधर से है। देखिए 1 2 3 4 5, देखिए वो 5 पिन जो सॉकेट का आइस है। देखिए इधर से जो 5 पिन सॉकेट का आइस है, इधर से जो एक आइस है वो जो कि बेसमैन जो डीजे के लिए दोस्तों। देखिए पहले हम जो कि 1 बाई 1 जो कि ऑडियो ग्रिड का हम टेस्ट करेंगे, जो कि ऑडियो का आवाज़ आएगा नहीं ग्रिड टेस्ट करेंगे। सिंपल तरीका है, ग्रिड टेस्ट करेंगे। देखिए जो आइस में ऑडियो आएगा वो तो ओके है। देखिए इधर से मैं एक पिन को टच कर रहा हूँ जो कि ऑडियो आ रहा है, जो 1 सॉकेट पिन जो ऑडियो आउटपुट स्पीकर के लिए। फिर 2 सॉकेट में इन करेंगे। देखिए फिर 2 में इन करने के बाद देखिए इधर से ऑडियो आ रहा है, 2 ओके है। 3 नंबर पिन से हम स्पीकर को कनेक्ट कर रहा हूँ। देखिए किधर से जो आवाज़ दे रहा है, देखिए इधर से ऑडियो आउटपुट निकलता है और पिन ओके है। 4 नंबर पिन देखिए जो कि ऑडियो आवाज़ कहाँ से आता है, देखिए और ऑडियो आवाज़ आता है, ऑडियो ओके है। देखिए 5 नंबर पिन जो कि आवाज़ नहीं आ रहा है, देखिए हम टच कर रहा हूँ। देखिए कोई आवाज़ नहीं है, कोई ग्रिड नहीं है, हमिंग आवाज़ आ रही है ऑटोमेटिकली। इसका फॉल्ट क्या है हम सॉल्यूशन बताएंगे। पहले हम देखिए वोल्टेज को मापेंगे, क्योंकि 5 नंबर आइस में ग्रिड नहीं निकलता है, उसका मतलब उसका वोल्टेज हम मापने चाहिए। देखिए उसका वोल्टेज देखिए क्या है, जो कि 13 वोल्ट समथिंग आ रही है। देखिए और एक ऑडियो जो कि ओके है, देखिए 13 वोल्ट समथिंग आ रही है। वोल्टेज तो आ रही है लेकिन ऑडियो ग्रिड नहीं निकलता है। इसका मतलब आइस को पहले हम चेंज करेंगे, जो कि ऑडियो आइस को चेंज करेंगे, फिर हम बताएंगे। इस आइस को हम निकाल के एक न्यू आइस डालेंगे। देखिए जो कि डिसोल्डर वायर माध्यम से हम आइस को ओपन कर रहा हूँ। आप देखिए मेरे वीडियो कुछ जानकारी दे सकती हो तो, नॉलेज वाली होती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करने के भूलना मत दोस्तों। देखिए 5 नंबर आइस को देखिए मैं जो कि न्यू आइस डाल दिया, फिर हम उसको सोल्डरिंग करेंगे। देखिए पेस्ट लगा लिया। देखिए करने के बाद देखिए दोस्त हम सोल्डरिंग कर रहा हूँ। पेस्ट जितने ज़्यादा खर्च करेंगे तो कि
आसानी तरह जो सोल्डरिंग जो सुंदर होगा, गोल्ड सोल्डरिंग होगा। देखिए कैसे सुंदर बन गया शोल्डर का, जो कि जीवन है पेस्ट। देखिए मैं क्लीन कर रहा हूँ, जो कि थिनर से क्लीन करने के बाद हम बताएंगे क्या सॉल्यूशन है। दोस्तों देखिए जो कि TDA 2030 आइस देखिए मैं बदल दिया। देखिए 5 नंबर जो कि आइस जो कि है, जो 5 नंबर सॉकेट में जो कि ऑडियो आउट नहीं हो रहा था। देखिए मैं एक TDA 2030 आइस को बदल दिया। देखिए फिर देखिए हम टेस्ट करेंगे 5 नंबर पिन में सॉकेट लगा रहा था। देखिए 1 बाई 1 जो कि हम टेस्ट करेंगे। देखिए 1 बाई 1 टेस्ट करने के बाद हम बताएंगे, साउंड चेक करके देखेंगे। देखिए मैं 1 चेक कर रहा हूँ। देखिए ये आइस में ऑडियो आ रही। देखिए फिर हम चेक करेंगे। देखिए ये आइस में ऑडियो आ रही, ओके है। फिर हम चेक करेंगे। देखिए और एक ऑडियो आइस जो कि देखिए इधर से, देखिए ये ऑडियो आइस ओके है, जो कि 4 नंबर ऑडियो आइस, 4 नंबर ऑडियो आइस ओके है। फिर हम जो कि 3 नंबर ऑडियो आइस, देखिए 3 नंबर ऑडियो आइस ओके है। फिर देखिए जो कि न्यू आइस जो कि बदल रहा था जो आइस में, देखिए इधर से जो कि 5 नंबर ऑडियो आइस। देखिए देखिए दोस्तों, देखिए ऑडियो आ रही, मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। मैं साउंड चेक करके देखूंगा। एक नंबर देखिए, 2 नंबर देखिए, 3 नंबर देखिए, 4 नंबर देखिए, 5 नंबर देखिए। ओके हो गया। देखिए जो कि होम थिएटर जो फॉल्ट था, जो 5 नंबर ऑडियो आउटपुट नहीं हो रहा था, एक न्यू आईसी देखिए मैं ओपन करके एक न्यू आईसी डाल दिया, जो कि TDA 2030 ये आईसी डाल दिया। मेरे IBL होम थिएटर का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। 5 नंबर पिन सॉकेट जो कि ऑडियो आउटपुट नहीं हो रहा था, न्यू आईसी के डालने का बाद मेरे साउंड निकलने का। देखिए मैं कवर को सेट कर रहा हूँ, जो कि IBL कंपनी का जो होम थिएटर है। देखिए मैं कवर कर रहा हूँ। फिर हम चेक करना चाहिए कनेक्टर जो कि लूज हो। देखिए कोई कनेक्टर लूज है कि नहीं, हम चेक करने के बाद हम उसको पैक करेंगे। देखिए ब्लूटूथ ऑन हो गया। देखिए दोस्तों